मुझे नहीं लगा था कि इनके अलावा और भी कोई चीज़ ये काम कर सकता है, और पहली बार मैंने उस चीज़ को देखा। और मेरी सुबह होती है इस टूटे फर्श के साथ। इसको बाद में फिक्स करूँगा, पहले मैं अपनी गाड़ी को सर्विसिंग करा लेता हूँ। अभी मिस्त्री साहब बिजी है, तब तक मैं ही अपने बाइक का कुछ फिक्स करने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने पाना उठा करके कुछ नट कसने की कोशिश कर रहा था, लेकिन फिर मेरे बाइक को जब खोला जाता है तो पता चलता है कि उसका चैन और पूरा सेट चेंज करना पड़ेगा। और मुझे चेंज कराना पड़ा क्योंकि वो चलने लायक नहीं था, पूरा ख़राब हो गया था। और जब मैं वापस आकर के देखता हूँ तो वो बर्ड आकर के अमरूद को खा रहा होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, काफ़ी प्यारा बर्ड है और इसके चोंच काफ़ी मोटे हैं, जिस वजह से ये बहुत ही आराम से अमरूद को खा पा रहा है। और मैं कुछ शॉट लेकर के उसे छोड़ देता हूँ अकेला। और बस आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तो बाय।